एक चुटकी हींग और 3 लहसुन की कलियां और थोड़ी सी अजवाइन। लहसुन को काट के अजवाइन और हींग को जो है आप सरसों के तेल या फिर घी में भून सकते हो। भुनना तब तक है जब तक कि ब्राउन ना हो। ये बेस्ट होम रेमेडी है फॉर कफ एंड कोल्ड। आप एडल्ट्स और बच्चों में किसी में भी, बुज़ुर्ग में यूज़ कर सकते हो। इसको जो है छान के किसी कंटेनर में आप स्टोर करके रख सकते हो पूरी सर्दियों के लिए। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए।